भैया ये F41 है सैमसंग का मोबाइल, देखो इतनी बुरी कंडीशन है। और भैया कह रहे हैं जान से प्यार है। देखो इनको भाई सबको मोबाइल नो कर रहा है, बहुत जानते प्यार हो मुझे ये मोबाइल सही कराना हुआ। और डिस्प्ले ओरिजिनल है कि अब देख लो जी, देखोगे भाई साहब बड़ा खुश है रहे और आपको तोड़ेंगे डाले वो अभी इस साइड में वो भाई का फाइनली मोबाइल कर दिया है। भाई कह रहे थे तो मुझे यही चाहिए वाला, देखो वही वाली डिस्प्ले भैया, ओरिजिनली डिस्प्ले है। देखो ओके है ना इस समय। देखो भाई, देखो भाई साइड में होके कर रहा है, मुझे ना बता नहीं अब कुछ होना होगी तुम्हारी। हाँ, क्वेश्चन भैया। ठीक है।